لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين وقال الله تبارك وتعالى في موضع اخر ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون وقال وتلك الايام نداولها بين الناس قال النبي صلى الله عليه وسلم انه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين المهديين او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قابل صد احترام حضرات علماء کرام اور عزیز طلبہ اللہ رب العزت نے حضرت انسان کو آزمائش کے طور پر دنیا میں بھیجا ہے ہمارا یہاں دنیا میں آنا اور دنیا میں زندگی گزارنا یہ صرف ایک اتفاق نہیں ہے یہ انتظام ہے اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ نبیین علیہ الصلات و تسلیم کو دنیا میں بھیج کر یہ ارشاد فرمایا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا کہ اب ہم دیکھیں گے کہ تم نے سب سے اچھے کام کر کے کون آتا ہے سب سے اچھے کام اللہ رب العزت بندوں سے اچھے کاموں کا مطالبہ فرماتا ہے اور ایک بات قابل غور ہے کہ دنیا کے اندر جتنے بھی قومیں آئی ہیں یہ زمین و آسمان نے چاند و سورج نے اور یہ گزرتے ہوئے دنوں نے اور یہ بدلتے ہوئے نظاروں نے بہت سی قوموں کا عروج و زوال دیکھا ہے بہت سی قومیں اس دنیا کے اندر آباد ہوئی اور بہت سی قومیں اس دنیا میں آ کر نمونہ عبرت ثابت ہوئی اور بہت سی قومیں اس دنیا میں آ کر اپنی تاریخ رقم کر کے گئی ہے جب حافظ صاحب یہاں پر بہادر شاہ ظفر کی غزل پڑھ رہے تھے تو وہ جو الفاظ پڑھ رہے تھے ایک ایک لفظ سینے کو چیرتا ہوا جا رہا ہے بہادر شاہ ظفر اپنے آبا و اجداد کی وراثت اور اپنے آبا و اجداد کا پائے تخت اور سلطنت کو اپنے آنکھوں کے سامنے لٹتا ہوا اور اپنے آنکھوں کے سامنے برباد ہوتا ہوا دیکھیں کہ لمحوں نے خطا کی تھی صدیوں نے سزا پائی اب ہوتے ہوتے بہادر شاہ ظفر تک مغلیہ سلطنت اتنی کمزور ہو چکی تھی حکومت کی بنیادیں اتنی کھوکھلی ہو چکی تھی کہ بہادر شاہ ظفر چاہ کر بھی اس کو بچا نہیں سکتے تھے اور دیکھیے ان کی زندگی آپ پڑھ کر تاریخ کے پنے اٹھائیے آپ میں تو ایک آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ آپ ایک اچھے طالب علم اور اچھے عالم دین بننا چاہتے ہیں تو میرا ایک حقیر مشورہ ہے ایک چھوٹا سا مشورہ آپ کو یہ ہے کہ آپ تاریخ سے وابستگی پیدا کریں آپ تاریخ پر نظر رکھیے یاد رہے کہ جو قومیں اپنی تاریخ فراموش کر دیتی ہے جو قومیں اپنی تاریخ بھلا دیتی ہے تو وہ اپنا حال اور مستقبل بھی سنوار نہیں سکتی ان کا حال بھی بد سے بدتر ہو جاتا ہے اور ان کے مستقبل کا بھی کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا تاریخ کو یاد رکھنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان کے جذبات جواں رہتے ہیں اس کے احساسات زندہ رہتے ہیں اس کا ضمیر اندر سے مضبوط ہوتا جاتا ہے اگرچہ کہ
उसकी माहौल उसका साथ नहीं देता, हालात साजगार नहीं होने की वजह से वो कुछ कर नहीं पाता, लेकिन उसके अंदर जो जमीर होता है उसको हमेशा झिझोड़ता रहता है। और दूसरा मशवरा मैं आपको ये देता हूं कि अगर आप शायरी से, पोइट से अगर आप दिलचस्पी रखते हैं, कविताओं में अगर आपको इंटरेस्ट है, तो मैं आपको ये मशवरा दूंगा कि डॉक्टर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की शायरी पढ़ो, बहुत ही मोटिवेशनल शायरी। और सिर्फ मोटिवेशनल नहीं है बल्कि इंसान के अंदर नए जज्बात पैदा करने वाली शायरी है। दिखाते ए तसव्वुर फिर वो सुबह शाम तू लौट पीछे की तरफ है गर्दिश अय्याम तो। इतना वजन कलाम है खुदा की कसम अल्लामा इकबाल का। बड़ी बड़ी लाइब्रेरियां, बड़ी बड़ी अकेडमिया, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट आज उसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं अल्लामा इकबाल के कलाम पर। और ताज्जुब की बात यह है कि अल्लामा इकबाल की जो गजलें होती है, वो गजल के जो दम होते हैं, उसकी जो तरतीब होती है, वो तरतीब में भी एक बहुत बड़ी हिम्मत है। आज हमारे हालात को देखकर नहीं लगता ऐसा कि हम वो कौम है जिन्होंने 1000 से ज्यादा साल यहां पर हुकूमत की। हम उनकी औलाद है जिन्होंने 1000 से ज्यादा साल यहां पर इस्लाम के परचम को लहराया है। आज हमारे हाल को देखकर बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि हम उस कौम से ताल्लुक रखते हैं। ये हमारा सबसे बड़ा अदबिया है कि हमने तारीख को भुला दिया, और ये जुल्म है, ये बहुत बड़ा जुल्म है कि हम अदाकारों की तो तारीख याद रखें, हम फिल्म स्टारों की बायोग्राफी याद रखें, उनकी डॉक्यूमेंट्री हम पढ़े और उनके सारे हाल अहवाल की खबरें हम रखें, और दुनिया के बड़े बड़े सेलिब्रिटीज की हम तारीख को याद रखते हैं और उसमें जुस्तजू रखते हैं। ये कितना बड़ा जुल्म है कि हम सलाहुद्दीन अय्यूबी की तारीख को भुला दें। ये कितना बड़ा सितम है कि हम यूसुफ बिन ताशफेन की तारीख को भुला दें। ये कितनी बड़ी नाइंसाफी है कि हम मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह अलैह की जवां मर्दी को फरामोश कर दें। यहूद और नसारा हमसे क्यों चलते हैं? अगर हमको ये पता चल जाए कि यहूद और नसारा मुसलमान से क्यों चलते हैं, ये मुसलमानों से हसद क्यों रखते हैं, वो इसीलिए तो हसद रखते हैं मुसलमानों से कि हमारी कौम में वो जियाले पैदा हुए, वो अल्लाह के नाम पैदा हुए कि जो बड़ी बड़ी सरहदों को जुड़ करके वो बड़े बड़े महलात को फतेह करते थे, वो बड़े बड़े मुल्कों को फतेह करते थे। हजरत अल्लाह तआला ने जब बैतुल मक़दिस को फतेह किया तो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ने को खत लिखा कि अमीरुल मोमिनीन मुबारक हो कि अल्लाह ने बैतुल मक़दिस को हवाले कर दिया। ईसाई यरूशलम जिसको कहते हैं और यहूदी उसको हैकल सुलेमानी कहते हैं। तो हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने जवाबी खत लिखा कि ठीक है, अब तुम वहां का चार्ज संभालो। जब वो चार्ज संभालने की गर्ज से गए तो वहां के पादरियों ने उनको अंदर आने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि हम तुमको अंदर आने नहीं देंगे कि तुम्हारा जो वक्त का अमीर है उसको बुलाओ, जब तक वो यहां नहीं आएगा, जब तक उसके साथ हमारे मुज़ाकरात नहीं हो जाएंगे, बैतुल मक़दिस की कुंजियां तुम्हारे हाथों में नहीं देंगे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु जब बैतुल मक़दिस की तरफ निकले तो उनके साथ उनके गुलाम भी थे असलम, एक सवारी थी, दो सवार थे। दोनों ने आपस में यह तय किया कि हम सफर के तीन हिस्से कर लेते हैं, सफर का एक हिस्सा तुम सवार होकर चलना। हजरत उमर कह रहे हैं गुलाम से, सफर का एक हिस्सा तुम सवार होकर चलना, एक हिस्सा सवारी को आराम देते हैं, फिर एक हिस्सा मैं सवार हो जाता हूं। इत्तेफाक यह है कि जब मदीने से निकले तो बारी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह उन्हों की थी। वो पहला हिस्सा हजरत उमर फारूक का खत्म हो गया, अब दूसरी बारी जो थी वो सवारी की बारी थी, ऊंटनी की बारी थी। अब जब यरूशलम के करीब पहुंच रहे हैं, जब फलस्तीन में दाखिल हो रहे हैं, तो उस वक्त गुलाम असलम की बारी आ गई।
वो कांपने लगा अमीरुल मोमिनीन, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, वहां हजारों लोग आपके मुंतजिर हैं, हजारों लोग शहर से बाहर आपके इस्तकबाल में खड़े हुए हैं। बारी तो मेरी है, लेकिन मैं खुशी से ये कहता हूं कि हजरत आप सवार हो जाएंगे। अमीरुल मोमिनीन गुस्सा हुए, कहा कि नहीं, इंसाफ होगा। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह का इंसाफ बहुत मशहूर था, कहा कि इंसाफ होगा, बैठोगे तुम, ऊंटनी की लगाम पकड़ूंगा मैं। तो गुलाम बैठ गया ऊंटनी पर, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ऊंटनी की नकेल पकड़कर आगे आगे चल रहे, और लोग बाहर इस्तकबाल में खड़े हुए शहर के बाहर आकर, उसमें मुसलमान भी है, ईसाई भी है। जब देखा करीब आने पर, जब नमूदार हुए तो ईसाई देखकर हंसने लगे, कहने लगे वो काला शख्स जो ऊंटनी पर बैठा हुआ है वो तुम्हारा अमीर है, ये अमीर है तुम्हारा। तो मुसलमानों ने हंसकर कहा कि नहीं, वो हमारे अमीर नहीं है, वो जो ऊंटनी की नकेल पकड़कर आ रहे हैं वो हमारे अमीर है। अल्लाहु अकबर। रावी कहता है कि उस वक्त हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह उन्हों के जिस्म के ऊपर जो कपड़े थे, जो जुब्बा आपने ज़ेब-ए-तन किया हुआ था, उसके अंदर 13 पेवंद लगे हुए थे। कितने पेवंद थे? 13 पेवंद लगे हुए थे। हमारी पूरी जिंदगी बनाव सिंगार में गुजर रही, आर्टिफिशियल लाइफ, मस्नूई जिंदगी, बनावटी जिंदगी। हमारा सब कुछ सही है, जाहिर हमने पूरा कंप्लीट कर लिया, द परफेक्ट हमको किताब दे दिया गया, लेकिन हमारा बातिन खोखला है। वो देखिए 13 पेवन लगे हुए जूते पर, दाढ़ी पर रेत के जर्रात जमे हुए हैं, सहरा की सफर की वजह से बाल बिखरे हुए हैं, एक फकीर सी हालत। वो देखकर कहने लगे ये हो ही नहीं सकता कि ये तुम्हारा अमीर हो, वो जिसके नाम का दबदबा 22 लाख मुरब्बा मील जमीन पर चलता हो, और जिसको नबी ने ये खिताब दिया हो, लौकाना बादी नबी या लकाना उमर, कि अगर मेरे बाद कोई नबी होते तो उमर होते, कि जिसके इंसाफ की कसमें लोग खाया करते हैं। एक देहात के रहने वाले बंदू ने जो है जोर जोर से आवाज लगानी शुरू कर दी, गांव के किनारे से दौड़ता हुआ भागता हुआ आया और कहने लगा कि अय्युहल इख्वान कद मात अमीरुल मोमिनीन, ए लोगों अमीरुल मोमिनीन दुनिया से चले गए हैं, उमर फारूक दुनिया से चले गए हैं। लोगों ने कहा ये क्या बात करते हो, तुम यहां देहात में बैठकर ये कैसे दावा कर सकते हो, मदीना कितने दूर, तुम यहां कह रहे हो अमीरुल मोमिनीन चले गए दुनिया से, किस बुनियाद पर कह रहे हो? तो उस बंदू ने कहा कि मैंने अभी देखा, मैं घाट पर था, मैं अपने जानवरों को पानी पिलाने के लिए गया हुआ था, मैंने देखा कि एक भेड़िया लपक कर बकरी पर हमला करता है, मैं फौरन समझ गया कि उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु विसाल कर गए, क्योंकि जब तक उमर फारूक की जमीन पर जिंदा थे किसी भेड़िए की मजाल नहीं थी कि बकरी पर हमला करे। ये हमारा माजी है, ये हमारी तारीख है, ये हमारा इतिहास है। हमने अपनी कीमत खुद ही नहीं जानी, हमको पता नहीं हमारे अंदर अल्लाह ने क्या रखा है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का शेर मुझे याद आता है कि अपने मन में डूबकर पाजा सुराग जिंदगी, अपने मन में डूबकर पाजा सुराग जिंदगी, तू अगर मेरा ना बनता ना बन ना तो बन, हम कम से कम अपने तो बने, हम खुद से तो ऐसा करें। ठीक है, हम कौम का फायदा नहीं कर सकते, हम इतने आजीज हैं, हम इतने बेबस हो चुके हैं, हमारी मत इतनी मारी गई है कि हम अल्लाह के दीन के लिए तड़प नहीं सकते, हमारा दिल अल्लाह के दीन के मिटने पर धड़क नहीं सकता, हमारी आंखें आंसू नहीं बहा सकती अल्लाह के दीन के लिए, और हमारे दिलो दिमाग पर इसका कोई अगर असर नहीं होता तो ठीक है, कम से कम हम अपने ऊपर रहम करें, अपनी जात पर रहम करें कि हम अपने मुस्तकबिल को बनाए, अपने मुस्तकबिल को संवारे।
देखिए आज क्या हाल है कि ऐसा लगता है जैसे कुछ ही दिनों में, कुछ ही सालों में इस मुल्क से इस्लाम और मुसलमानों का नाम मिट जाएगा, खत्म हो जाएगा। ये मौजूदा हालात को देखकर ये लगता है। ये और बात है कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, अल्लाह खुद अपने दीन की हिफाजत करेगा, लेकिन अल्लाह देखना चाहते हैं हमारी कोशिश है, अल्लाह देखना चाहता है कि हम कितना तड़पते हैं, हम क्या कर सकते हैं अल्लाह के दीन के लिए। वो सहाबी मुझे याद आते हैं, वो नौजवान, वो सहराए अरब का एक मर्द मुजाहिद घोड़े की पीठ पर बैठकर अल्लाह के दीन की मेहनत के लिए दीवाना वार निकल गया और बस दीन की मेहनत करते करते चला रहा, चला जाता रहा। एक वक्त आया कि वो जमीन के उस हिस्से पर पहुंचे जहां जमीन खत्म हो गई थी और आंख आसमान की तरफ उंगली उठाकर कहा, अल्लाहुम्म शहद, अल्लाहुम्म शहद, अल्लाहुम्म शहद, ए अल्लाह तू गवाह रहना, ए अल्लाह तू गवाह रहना, ए अल्लाह तू गवाह रहना, मैं तेरी दीन की मेहनत करते करते यहां तक पहुंच गया कि जमीन खत्म हो गई, तेरी जमीन खत्म हो गई, मेरे इरादे और मेरे अज़्म खत्म नहीं हुए, अगर आगे भी जमीन होती तो मैं आगे भी तेरी दीन की दावत लेकर चला जाता। जमीन खत्म कर दी सहाबा ने, कल कयामत में वो खड़े होंगे, हम भी खड़े होंगे, वो हमारा गिरेबान पकड़ेंगे, सहाबा का हाथ होगा, हमारा गिरेबान होगा, वो हमसे पूछेंगे, वो हमसे पूछेंगे कि जिस दीन की इशाद के लिए, जिस दीन को नाफिज करने के लिए हमने पानी की तरह खून बहा दिया, आप अंदाजा लगाइए कि इस्लाम के खातिर कितनी कुर्बानियां दी मुसलमानों ने।